तो फाइनली दोस्तों हम चल रहे थे लोडिंग करने, तो इधर आए तो इधर ही जाम मिल गए पहले ही। तो जाम पार करते हुए अपना पहुंच गए लोडिंग पॉइंट। तो यहाँ पे लोडिंग करते हैं और इधर से चलते हैं, उसके बाद फिर अनलोडिंग पॉइंट भी आपको दिखाते हैं। तो फाइनली हम अनलोडिंग पॉइंट भी पहुँच गए हैं। तो यहाँ से करते हैं अपना गाड़ी अनलोड और फिर से चलते हैं लोड करने के लिए। तो आपको कुछ सीन दिखाते हैं यहाँ का। तो देख सकते कितना खूबसूरत नज़ारा देखें, और कैसा लगा आपको ये मिनी ब्लॉग ज़रूर बताइएगा।